योगी जी, मेरा नाम अशोक प्रताप राय है। मैं आपसे दो चीज जानना चाहता हूं। एक, जिस तरह की आपकी राजनीति है और जिस तरह की ओवैसी साहब की राजनीति है और दोनों तरफ के लोगों को भड़काने की राजनीति है, हमारा भारतवर्ष एक बहुत शांति प्रिय देश रहा है। आप दोनों लोग अगर संन्यास ले लें तो आपको नहीं लगता है कि इस भारतवर्ष के ऊपर बहुत बड़ा एहसान होगा? आपने बहुत अच्छी बात कही है। ये बात आप कश्मीर में जाके समझाते, आपको एक उपदेशक के रूप में हम लोग कश्मीर भेजते, बहुत अच्छा होता। गर्व से तो हम हिंदू है, इस पावन धरा के बिंदु है जहाँ